हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज हम सिखाने वाले हैं कि सेकंड लेयर रूबिक्स क्यूब में सेकंड लेयर कैसे बनाते हैं। तो आप बने रहिए हमारे साथ। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दो ताकि हमारी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके।